हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आप लोगों के सामने जो JKSSB ने एक दिन पहले जो नोटिफिकेशन निकाला है, जिसमें जो एग्ज़ामिनेशन कैलेंडर है इनका, तो उसमें ज़्यादातर तो जूनियर असिस्टेंट की ही है। वहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के बारे में है। तो वो तो आपके जो जुलाई में होने जा रहा है टाइपिंग टेस्ट, तो उसको आप कैसे क्वालिफाई करें, इस चीज़ को मैं आज आप लोगों के सामने बताऊंगा। तो आप किस तरह जो टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए प्रैक्टिस करें, और ये है कि आपको एग्ज़ाम तक अगर आज से ही आप अगर स्टार्ट करें तो आपको एग्ज़ाम तक ये क्वालिफाई हो जाएगा। तो इसमें कितना होता है कि स्पीड आपका होना चाहिए 35 पर मिनट, और एक्यूरेसी होना चाहिए 90 से एबोव होना चाहिए। तो उस चीज़ के लिए आप सिर्फ अगर आज से ही शुरू करेंगे एग्ज़ाम तक, तो आपका ये 35 आपका हो जाएगा। मगर आपको प्रैक्टिस रोज़ाना प्रैक्टिस करना है, कम से कम 3 घंटे अलग अलग टाइमिंग दे के, मतलब एक ही साथ नहीं। तो जिसके पास लैपटॉप है, जिसके पास पीसी है, तो वो तो उस पर कर सकता है। उस पर जैसे कि उसमें एक ऐप आता है जिसका नाम टाइपिंग मास्टर होता है। टाइपिंग मास्टर वहाँ पे होता है, उसमें आप कर सकते हैं। तो उसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो विद इन 1 मंथ आपका ये निकल जाएगा। तो उसके अलावा जिसके पास पीसी नहीं है, तो वो अपने मोबाइल में ही कर सकते हैं। मोबाइल में आता है वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट या टाइपिंग स्पीड टेस्ट बोल के एक ऐप आता है। तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, और एक इस कीबोर्ड के साथ आप सिंपल सा एक डाटा केबल जो ऐसा होता है, एक डाटा केबल, तो इस चीज़ को कनेक्ट करके आप अपने मोबाइल में ही टाइपिंग जो टेस्ट है टाइपिंग कर सकते हैं। आप इस चीज़ का प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि अभी इस टाइम पे लॉकडाउन चल रहा है, तो आप किसी कोचिंग सेंटर में तो नहीं जा सकते हैं। तो आप अपने घर में बैठे बैठे आप इसको क्वालिफाई कर सकते हैं। तो इसमें क्या होता है कि आपको मैं यहाँ पे एक थोड़ा सा डेमो दिखाऊंगा। तो इसमें क्या होता है कि आप टाइपिंग टेस्ट आप जब ओपन करते हैं तो इस तरह आता है। तो इसमें जो भी होगा, आपका कोई भी नाम दे दो, आप कुछ भी दे दो। तो ये आता है, ये सब आता है आपका प्रैक्टिस। ठीक है, ये प्रैक्टिस सेक्शन आता है इसमें। तो इसके बाद जब इसमें 1 बाय 1 आप प्रैक्टिस करते जाएंगे। यहाँ पे फॉर एग्ज़ाम्पल ये स्पीड बिल्डिंग कोर्स, यहाँ पे रो वाइज है। यहाँ पे फॉर एग्ज़ाम्पल इस तरह दिखाएंगे, तो ठीक है। यहाँ पे इंटरमीडिएट आपने रखा है, तो ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखाया गया है किस तरह आपको हाथ रखना है, तो कैसे लिखना है। तो इसी तरह आप अपनी वहाँ पे शो कर रहे हैं, जैसे हाथ को ऐसे ही दिखना है। तो इस तरह आप इस पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस पे आप इस तरह प्रैक्टिस करेंगे, तो उसके बाद आप जाके अपना यहाँ पे टाइपिंग स्पीड टेस्ट जो है वो कर सकते हैं। तो इसमें आपको मैं एक डेमो दिखाऊंगा। यहाँ पे आप क्लिक करके अपना जो ये टाइपिंग टेस्ट है, ये यहाँ से आप ड्यूरेशन जो लगाया हुआ है, यहाँ इन्होंने 10 लगाए हैं। हम एक्चुअली आपको एग्ज़ाम में 10 मिनट का आएगा, अभी मैं डेमो के लिए सिर्फ 2 मिनट का लगाऊंगा। तो देखिए ये फिर स्टार्ट हो जाएगा। फिर आप इस तरह ही करेंगे जिस तरह वहाँ पे दिया गया है, तो लिखते जाएंगे। जितना हो सके आप पहले स्पीड कम हो भी चलेगा, मगर सही लिखने की कोशिश करें, क्योंकि बाद में आपको ये आदत सा हो जाता है। तो आप इस तरह लिखेंगे। स्पीड पहले पहले आपका कम रहेगा, मगर आहिस्ता आहिस्ता जब स्पीड बढ़ेगा तो आपका पहले आप ज़्यादातर एक्यूरेसी रखने की कोशिश करो। जितना आप पहले, अगर आपका स्पीड कम ही हो चलेगा मगर एक्यूरेट हो, तो आपको बाद में आसान रहता है। आप आसानी से उसको
ये कर पाते हैं, मतलब आपका स्पीड फिर गेन कर पाता है। अदरवाइज़ आपको अगर आप अभी से ही गलत लिखेंगे स्पीड के चक्कर में स्टार्टिंग पे ही, तो आपको बाद में थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है स्पीड को गेन करने में, क्योंकि आपका हाथ मतलब जब स्टार्टिंग पे गलत चलता है ना, तो उसकी वजह से क्या होता है आपको आदत सा रहता है। ठीक है, तो आप इस तरह करेंगे। एक मिनट, यहाँ पे हमने अभी 2 मिनट का लगाया, तो आप जब करेंगे तो उस वक्त आप पहले स्टार्टिंग में आप भी लगा सकते हैं 2 मिनट का, मगर होता है एग्ज़ाम में कितना है आपको 10 मिनट का होता है, आपको 10 मिनट का फिर आप बाद में जाके आपको आदत करना पड़ेगा। देखिए अभी यहाँ पे मेरा कितना निकला है, 2 मिनट में मैंने निकाला है 42, ये ग्रॉस स्पीड है। तो उसके साथ साथ जो एक्यूरेसी 96 है और नेट स्पीड है वो 41 है यहाँ पे। ठीक है, तो आपको जब एग्ज़ाम में होगा आपको यहाँ पे 10 मिनट का होगा, तो आपको अगर ये ग्रॉस स्पीड को नहीं देखा जाएगा, यहाँ पे देखा जाएगा आपका कितना है 41 है। ये देखो, इस पे आपको 35 कम से कम निकालना है, और एक्यूरेसी यहाँ पे मेरा 96 है, तो आपको कम से कम क्वालिफाई होने के लिए 90 एक्यूरेसी ज़रूरी है। तो आप इस तरह घर में प्रैक्टिस करेंगे, रोज़ 2 या 3 घंटा करेंगे, तो आपका एग्ज़ाम तक ये हो जाएगा, आप इसको क्लियर कर पाएगा घर में बैठे बैठे। होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। हाँ, जिसके पास पीसी नहीं है तो वो अपने घर में अपने मोबाइल तो सबके पास है, तो मोबाइल में ही कर सकते हैं। मोबाइल में आप एक ये डाटा केबल है उसको यूज़ करके, जो उनकी आपको मैं दिखाऊंगा यहाँ पे। देखिए ये जो होता है ना, क्या बोलते हैं इसको, जो कीबोर्ड का जो ये अपर पार्ट ये वाला होता है, तो इसको आप सिंपल सा ऐसे एक 10-20 रुपये में आता है, ये 20 to 40 के बीच में आता है आपको ऐसा एक डाटा केबल। तो इसको इसके अंदर अगर फिट करेंगे, तो इसको फिट करके फिर आपको आपका मोबाइल में ये करना है। तो इसमें फिर वहाँ पे मोबाइल में आता है एक ऐप जो स्पीड टेस्ट, टाइपिंग स्पीड टेस्ट के नाम से, तो आप उसको डाउनलोड करें, फिर वहाँ पे आप इस जो टाइपिंग टेस्ट का प्रैक्टिस कर सकते हैं। होप आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।